प्यारे बच्चों, चिंकी चिड़िया एक स्कूल टीचर होती है। एक दिन वो स्कूल के बच्चों को स्कूल बस में बिठाकर पिकनिक पर लेकर जा रही होती है। चिंकी चिड़िया को पता नहीं होता कि ये स्कूल बस एक भूतिया स्कूल बस है। स्कूल बस में बच्चों के हंसने की आवाज़ें सुनकर टॉनी चिड़िया, जो एक भूतनी होती है, वो जाग जाती है। अरे अरे, ये किसका शोर है? ये मेरी बस है, मुझे किसने जगाया? नहीं छोड़ूंगी। अब मैं भी देखती हूँ ये बस कैसे चलती है। ये कहकर टॉनी चिड़िया बस के आगे एक बड़ा सा दरख्त गिरा देती है, जिसकी वजह से बंटी ड्राइवर को बस रोकनी ही पड़ती है। अचानक ब्रेक लगाने से सभी बच्चे जख्मी हो जाते हैं। चिंकी चिड़िया बंटी कबूतर से कहती है, ड्राइवर भाई, आपने गाड़ी क्यों रोकी? देखिए बच्चे जख्मी हो गए, जल्दी से गाड़ी चलाएं, हमें पिकनिक पर जाना है। अरे अरे, गाड़ी के आगे तो बहुत बड़ा दरख्त आ पड़ा, मैं कैसे गाड़ी चलाऊं? अच्छा तो ठीक है, फिर आप जंगल के पीछे वाले रास्ते से हमें लेकर जाइए। ठीक है, मैं ऐसे ही लेकर जाता हूँ। अभी वो ये बातें कर ही रहे होते हैं कि वहाँ टॉनी चिड़िया की आत्मा आ जाती है। तुम लोगों ने सोच भी कैसे लिया कि तुम लोग जिंदा इस पिकनिक पर जाओगे? ये एक भूतिया बस है, यहाँ जो भी आता है वापस नहीं जाता। भूतिया चिड़िया को देखकर सभी बच्चे परेशान हो जाते हैं और रोने लगते हैं। मुझे मम्मा के पास जाना है, मुझे मम्मा के पास जाना है, टीचर मुझे मम्मा के पास ले जाए, मुझे डर लग रहा है। हरी तोते की बात सुनकर चिंकी चिड़िया परेशान हो जाती है। बेटा हरी, डरो नहीं, हम चलते हैं घर वापस। तुम परेशान ना हो, ये आत्मा हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। एक और स्टूडेंट टोनू चिड़ा, जो बहुत ब्रेव होता है, वो टॉनी चिड़िया के ऊपर थूक देता है। अरे अरे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऊपर थूकने की? अरे ओ आत्मा, मैं तो अपनी मम्मा का ब्रेव बॉय हूँ, मैं किसी से नहीं डरता। मैं तुम्हें नुकसान पहुँचाऊंगा, इससे पहले तुम यहाँ से चली जाओ। तुम बहुत बुरी आत्मा हो। अरे अरे अरे, अभी तो तेरे पंख भी नहीं निकले और तू आ गया मुझसे मुकाबला करने। ठहर जा बच्चू, मैं तुझे मजा चखाती हूँ। ये कहकर टॉनी चिड़िया उस पे वार करती है और उस बेचारे को मार डालती है। अरे अरे, ये क्या किया? इस बेचारे का क्या कसूर था? तुमने इसे क्यों मार डाला? मार डालूंगी, सबको मार डालूंगी। अचानक हरी तोती से गलती से उसकी बोतल से पानी गिरकर टॉनी चिड़िया के ऊपर जा पड़ता है। अरे अरे, दूर करो, इस पानी को दूर करो, मुझे तकलीफ हो रही है, मुझे दर्द हो रहा है। ड्राइवर बंटी कबूतर को ये बात समझ आ जाती है कि टॉनी चिड़िया की आत्मा को पानी से डर लगता है। वो टॉनी चिड़िया से कहता है, अरे ओ आत्मा, मैं तेरे ऊपर सारा पानी डाल दूंगा, पहले तू जल्दी से बता कि तू यहाँ क्यों आई है। बताती हूँ, सब बताती हूँ। ये कुछ साल पहले की बात थी। मैं और मेरा पति, हम अपनी बेटी के साथ इसी बस में सफ़र कर रहे थे कि कुछ लुटेरों ने हमारा सामान लूट लिया और हमारी बस को पानी में फेंक दिया। हमारी आत्मा तभी से भटक रही है। ठीक है टॉनी चिड़िया, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं उन लुटेरों को सज़ा ज़रूर दिलवाऊंगा, लेकिन तू भी मुझसे वादा कर कि तू अब आइंदा इस बस में नहीं आएगी और ना ही मुसाफिरों को परेशान करेगी। ठीक है, मैं वादा करती हूँ। ये कहकर टॉनी चिड़िया की आत्मा वहाँ से गायब हो जाती है और फिर सभी बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं और हंसी खुशी पिकनिक पर चले जाते हैं। और मेरे प्यारे दोस्त, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं।